सर्दियाँ आ गई हों, सर्दियों में देखते हैं कि बच्चे हों या बड़ी, सर्दी खांसी इतना ज़ोर करती कि जाती ही नहीं। तो उसके लिए मैं एक घरेलू रेमेडी लाई हूँ। इसमें मैंने तुलसी के पत्ते डाले हैं, अदरक डाली हैं, 3-4 लौंग डाली हैं, इनको अच्छे से कूट लिया है। थोड़ा सा पानी डाल के अच्छे से कूट के इनको छान लिया है। उसके बाद दोस्तों मैंने छान के इसको गैस ऑन करके हमने इसको गैस पे रख दिया है, ताकि ये थोड़ा गर्म हो जाए। और ये गर्म हो रहा है, उसके बाद मैंने थोड़ा सा 1 चम्मच इसमें हनी ऐड किया है। हनी ऐड करके थोड़ा सा इसको पकने दिया है, हल्का गाढ़ा सा हो जाए तब इसको गैस से उतारना है। ये लो तैयार हो गया है और ये तैयार है। इसको 1-2 चम्मच बच्चे